सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल प्रेस करें सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बेसन ऑमलेट बनाना सिखा रही हूँ, पर वेज तरीके से। जो अंडा नहीं खाते इसे वो भी बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है, जिसे आप ब्रेकफास्ट में मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इसे लंच बॉक्स के लिए भी यूज कर सकते हैं और इसे इवनिंग स्नैक के लिए भी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज आप इसको लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। उसको बनाने से पहले सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स चेक करते हैं। इंग्रेडिएंट्स चाहिए ये आधा कप बेसन। ये आपने जरूरत अनुसार बेसन ले लीजिए जिस क्वांटिटी में आप बना रहे हैं। ये एक कटा प्याज बिल्कुल मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ये पनीर, आप ये घर का पनीर भी यूज कर सकते हैं। मैंने ये घर का फ्रेश पनीर ही यूज किया है। ये 2 हरी मिर्च, थोड़ी सी धनिया पत्ती कटी हुई, 1 पिंच हल्दी का, लाल मिर्च पाउडर। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो अवॉइड करें, क्योंकि हम लाल मिर्च भी यूज कर रहे हैं और हरी मिर्च भी। नमक स्वाद अनुसार। और ये मैंने हरी चटनी ली है, ये स्पाइसी हरी चटनी ली है, ये ऑप्शनल है बिल्कुल। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका एक घोल बनाऊंगी। ये देखिए घोल बनाने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है। इसके अंदर हम बेसन ऐड करेंगे, साथ में नमक आप अपने स्वाद अनुसार यूज कीजिए। लाल मिर्च भी आप अपने स्वाद से थोड़ा सा कम ही डालें, क्योंकि हम लाल मिर्च भी यूज कर रहे हैं, हरी चटनी भी यूज कर रहे हैं और ग्रीन चिली भी यूज कर रहे हैं, तो थोड़ा सा कम ही डालें। ये मैंने पिंच हल्दी ली है, इसके अंदर ये ऐड कर देंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल लीजिए, थोड़ी सी हरी मिर्च। मैंने जैसे पहले ही कहा लाल मिर्च भी डाल रहे हैं, हरी मिर्च भी डाल रहे हैं, तो ध्यान से डालें। और थोड़ी सी ये चटनी, ये मैंने ग्रीन चटनी ली है। आप कोई भी चटनी ले सकते हैं, पुदीना की, हरी धनिया पत्ती की। ये थोड़ा सा प्याज डाल लेंगे हम कटा हुआ, बहुत ही थोड़ा सा, और इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सब सूखे इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो चुके हैं। अब मैं थोड़ा सा पानी लूंगी और इसके अंदर डाल देंगे। आपको इसका थोड़ा सा पेस्ट पतला होना चाहिए इस घोल का, इसका थिक पेस्ट नहीं रखना है हमें। ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरह घोल लिया है, पर ये हमारा अभी आमलेट के लिए पेस्ट तैयार नहीं हुआ है। इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कीजिए और इसको और पतला कीजिए, मीन्स थिन कीजिए। ये देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी, ये देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। ध्यान रखिए इसके अंदर कोई भी लम्स ना हो और ये अच्छे से तैयार हो। आपको इसको ध्यान रखना है ये फ्लोई हो, नहीं तो आपका बेसन आमलेट अच्छा बनकर नहीं आएगा। तो चलिए हमारा आमलेट के लिए पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। ये देखिए फिलिंग के लिए मैंने ये जो पनीर लिया था उसी बाउल में ले लिया है। इसके अंदर थोड़ा सा प्याज ऐड करेंगे, आप अपनी जरूरत अनुसार ऐड करें और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर, कोई भी सब्जियां। थोड़ी सी हरी मिर्च, धनिया पत्ती और साथ में बहुत ही लिटिल नमक, क्योंकि हमने उसमें भी डाला है। तो इसको मिक्स कर लीजिए। ये देखिए मिक्स हो चुका है और हमारा फिलिंग रेडी है। तो चलिए फिलिंग रेडी कर ली है हमने और हमारा घोल भी तैयार है। तो चलिए आमलेट बनाना अब स्टार्ट करते हैं। ये देखिए
आमलेट बनाने के लिए मैंने तवा गैस पर रख दिया है। इसके ऊपर ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा इस तरह स्प्रेड कर लीजिए और इसे गर्म होने देंगे। ये देखिए तवा गर्म हो चुका है। इस तरह से हाथ लगाकर चेक कर लीजिए और इसकी फ्लेम हम एकदम लो कर दीजिए और इसके ऊपर बैटर डालना स्टार्ट कर दीजिए। इस तरह से बाउल लेकर ही मैं ये देखिए हाफ बैटर पोर कर दिया है मैंने इसके अंदर और इसे चम्मच की सहायता से इस तरह से फैला लेंगे। आप इससे भी बड़ा बना सकते हैं, ये इससे भी छोटा, आप अपने साइज के हिसाब से आमलेट बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से स्प्रेड कीजिए। स्प्रेड हो चुका है। अब इसकी हम फ्लेम मीडियम करके इसे पकाएंगे। ये देखिए 1 मिनट हो चुका है मीडियम गैस पे पकाते हुए और आप देख सकते हैं ऊपर सारा कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसको धीरे धीरे देखिए अपने आप ये उतर चुका है, इससे पलट देंगे और दूसरी साइड भी इसी तरह 1 मिनट सेक लेंगे। आपको इसको दोबारा घी लगाने की जरूरत नहीं है, ये इसी तरह सिक जाएगा। ये देखिए 1 मिनट हो चुका है, चेक करेंगे हम। ये देखिए इस तरह स्पॉट्स आ चुके हैं, मीन्स ये पक चुका है। इसकी फ्लेम एकदम लो कर दीजिए दोबारा और इसके अंदर फिलिंग लगाना तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से बीच में स्प्रेड कर लीजिए। आप फिलिंग की कंसिस्टेंसी किसी भी प्रकार रख सकते हैं, ज्यादा ये कम, मैं इसकी थोड़ी सी कम ही रख रही हूँ और इसको अब इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से प्रेस कीजिए और इसको बहुत ही सावधानी से दूसरी तरफ भी पलट लीजिए। एक नाइफ ले लीजिए, ये चाकू, और इसको दूसरी साइड भी पलट कर इस तरह से 1 मिनट सेक लीजिए। दोबारा हम पलटेंगे। ये देखिए क्रिस्प हो रहा है। इसी तरह दोनों तरफ अच्छे से क्रिस्प होने तक आप सेक लीजिए। ये देखिए दोनों तरफ से अच्छी तरह, बहुत ही ज्यादा अच्छी तरह सेक गया है, क्रिस्प हो गया है। तो देखिए अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप इसको बहुत ही ध्यान से, ये बहुत सॉफ्ट है, इसको निकाल लीजिए। ये देखिए मैंने टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है और अब हम इसी तरह दूसरा भी बनाकर तैयार कर लेंगे। दूसरे के लिए भी थोड़ा सा स्प्रेड कीजिए। ये देखिए दोनों ऑमलेट हमारे तैयार हैं। अब आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें। ये देखिए दोनों बेसन आमलेट को आप गर्मा गर्म सर्व करें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसा लगा। एंड अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज आप इसे लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।